तो गाइस सबसे पहले वीडियो देखो फिर इसके फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। भाई कल कुत्ते से बाइक एक्सीडेंट हो गया, वो सब देख के आंसू से आंख निकल गया मेरा। सुनकर बात मुझे खुशी हुई भाई। अबे मेरा भी सुन लो, कल एक आदमी से ट्रेन का एक्सीडेंट हो गया। वो सब चीजें देखकर मेरे दिल में एक ही बात याद आई कि भगवान ट्रेन की आत्मा को शांति दे। अबे मेरा भी सुन लो, इतना दारू पियेंगे तो कभी जेल उठाकर पुलिस में डाल देगी। तो चलिए शुरू करते हैं। भाई दही का दिमाग बना दिया। ज्यादा फेफड़ा मत पियो, सिगरेट काला हो जाता है। अच्छा युवक से कटकर ट्रेन की मौत, ट्रेन भगवान की आत्मा को शांति दे। तो गाइस इसके नेक्स्ट पार्ट के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब